नमस्कार दोस्तों, इंडिया डेयरी फार्म्स यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम इस चैनल पर किसानों की ज़िंदगी में आने वाली समस्याओं का समाधान करेंगे। ये कोई बड़ी समस्याएं तो नहीं हैं, पर हम इस चैनल के माध्यम से किसानों की आय दुगनी करने का प्रयत्न करेंगे। आय दुगनी करने से मेरा मतलब उसके रोज़मर्रा के खर्चों को बचाना है, जैसे कि कौन सा घास बीजें, अपने पशु को क्या खिलाएं क्या ना खिलाएं, कौन से इक्विपमेंट यूज़ करें और क्या ना करें। आज मैं घास के बारे में ये वीडियो बनाने वाला हूँ और आपको बताऊंगा कि भाई किसान को कौन सा घास अपने खेत में बीजना चाहिए। सबसे उत्तम घास है सुगर ग्रेज। सुगर ग्रेज सिजेंटा नाम की कंपनी और अडवांटा नाम की कंपनी का आता है। सिजेंटा नाम की कंपनी से डेयरी ग्रीन नाम से है, जिसका रेट 450 रुपये किलो है, और अडवांटा कंपनी का सुगर ग्रेज 350 रुपये किलो। इनकी हाइट तकरीबन 10 से लेके 20 फुट तक के बीच में रहती है, और इनका टांडा ऊपर से लेके नीचे तक पूरा हरा और गन्ने की तरह मोटा होता है, और ये चीनी की तरह मीठे होते हैं। इसमें जब पौधा 20 से 25 दिन का हो जाए और पहले पानी को मांगने लगे, तब उसके अंदर कीड़ी की स्प्रे की जाती है, क्योंकि इनका तना मीठा होने के कारण इनके अंदर बहुत सी बीमारियां आने लगती हैं, कंसुआ जैसी बीमारियां। उसके लिए आप कोरोजोन की स्प्रे कर सकते हैं, या फिर कि कोई भी ऐसी स्प्रे जिसके अंदर कोरोजोन साल्ट हो। दोस्तों, मैं खेती में ज़्यादा अच्छा तो नहीं हूँ, पर जो भी मैं नॉलेज आपको दूंगा वो मेरी खुद की ज़िंदगी में ही एक्सपेरिमेंट किए हुए हैं। और आप लोग उसके अंदर पानी देने के बाद यूरिया डालें। कुछ लोग पहले डालते हैं, कुछ लोग बाद में डालते हैं। अगर पहले डालें तो बहुत अच्छा रहेगा, बाद में डालें तो भी अच्छा रहेगा। तो ये है बहुत ही महंगा काम। जो एक मध्यम वर्ग का किसान है वो थैली वाला मल्टी कट बीज यूज़ करें, जो काफ़ी कंपनियों के नाम से मशहूर है। जीएसटी लगने के बाद इसका रेट 50 रुपये किलो हो चुका है, और खुले में ये 35 रुपये किलो मिलती है। तो मैं किसान दोस्तों से ही कहना चाहूँगा, ऐसा बीज यूज़ करें जो लंबी अवधि तक चले, जिसमें फ़ायदा ज़्यादा रहे। अब ये आपके हाथ में है दोस्तों, आप क्या चाहते हैं, ज़्यादा हरा या फिर अपनी आय को दुगना करना। ये सब आपके हाथ में है दोस्तों, जैसा आप चाहें वैसा करें। बस हम तो आपके यहाँ समस्याओं का समाधान करने के लिए हैं। कमेंट में अपनी समस्याएं लिखिए कि हाँ जी दोस्तों, कि कौन सा बीज बोना है, कौन सा नहीं बोना। हम उसकी आपको पूरी डिटेल्स देंगे। सुगर धारा, गंगा धारा, हरी चरी, लाल चरी, डेयरी ग्रीन, कोई सा भी, मतलब कौन सा बीज बोना है, मक्की, ज्वार, कुछ भी आप अपना मैसेज हमारे कमेंट बॉक्स में छोड़ दें, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।